माय चैनल रिएक्शन रिप्ले। और दोस्तों कैसे हैं आप लोग, सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। और आज हम लोग आपको वेलकम कहते हैं अपने रिएक्शन में, और आपका होस्ट आमिर खान आप लोगों की खिदमत में पेश है। तो आज हम लोग वीडियो लेके आए हैं, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छी वीडियो है। इंडियन वॉइस मुस्लिम, इंडियन मुस्लिम मूवमेंट इसी तरह का नाम है यार कुछ, तो मुझे कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है किस टॉपिक पे वीडियो है और किस टॉपिक पे है, तो इस वीडियो को देखने के बाद ही पता चल जाए। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए हम ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो के बारे में जानते हैं। ये इंडिया में मुस्लिम क्या लिखा हुआ है यार समझ में नहीं आ रहा, लेकिन देखते हैं क्या है वीडियो के अंदर। और आप लोगों ने जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, सबसे पहले नोटिफिकेशन आप सबको मिलनी चाहिए। और जिन्होंने जिन्होंने सब्सक्राइब करा है उनको आई लव यू, जिन जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है। और हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं बिना किसी देरी के। ओके 1 2 3 गो। फिर उनको अलग भूभाग दे दिया गया, बांग्लादेश या पाकिस्तान जाएं, यहाँ क्या काम है उनका। The Muslims cannot find or rent a house or a flat in any metropolitan city. Is this tolerance you're talking about? India is home to around 200 million Muslims, but they make up just 14% of the population. And so rising Hindu nationalism has left Muslims feeling increasingly like outsiders. And here are a few reasons why. बीफ के मीट के खाए बिना जिंदा नहीं रह सकते तो इस देश में नहीं मिलेगा, आप पाकिस्तान में जाइए। हिंदू नेशनलिस्ट हैव टर्न्ड द काउ इनटू द कंट्रीज मोस्ट पोलराइजिंग एनिमल। हिंदूज कंसीडर काउ सेक्रेड, मुस्लिम्स डोंट एंड ट्रेडिशनली ईट बीफ। इन द लास्ट 10 इयर्स 76% ऑफ ऑल हेट क्राइम्स इन द कंट्री हैव टेकन प्लेस अगेंस्ट मुस्लिम्स। 90% ऑफ दोज आर इन द लास्ट 5 इयर्स एंड मेनी ऑफ देम हैव टू डू विद बीफ। Cow slaughter has been banned from most of India, but some politicians and far-right groups have gone further by emboldening cow protection mobs to attack Muslims and Dalits on the mere suspicion of eating beef. गौ माँ की रक्षा के लिए प्राण हम दे भी सकते हैं, गौ माँ की रक्षा के लिए हम प्राण ले भी सकते हैं। अगर तुम माता ना मानते हो, उसकी हत्या करते हो, मैंने वादा किया था, ऐसे लोगों के हाथ पैर तोड़वा दूँगा। Lord. Converted and packed off to Syria. क्या मुसलमान जानबूझकर अपनी आबादी बढ़ा रहे हैं? भारत को 2027 तक इस्लामिक देश बनाने की क्या ये मुसलमानों की चाल है? This country has to ensure that the present population ratio is maintained and it doesn't get distorted by things like love jihad. Love jihad is a term that's been increasingly peddled by Indian leaders in media. It alleges that Muslim men lure Hindu women into marriage so they can convert them to Islam as part of a Muslim holy war against Hindus. The term's been around since 2009 after 18-year-old Silja Raj eloped with her Muslim boyfriend. Her father claimed she was brainwashed and seduced. The Karnataka High Court found these allegations baseless, but in recent years interfaith marriages have been met with scrutiny. The Hindu right used false information to promote this narrative. इस देश के लिए दुर्भाग्य है, लव जिहाद के नाम पर इस भारतवर्ष का इस्लामीकरण करने का एक सोचा समझा षड्यंत्र है। Far right groups have even published hit lists of Muslims that have married Hindus, and love jihad allegations have led to attacks. अगर हम उसे कोई गिफ्ट देते थे तो वह गिफ्ट किस रूप में होता था? या तो आगरा का ताजमहल होता था, या फिर कोई ऐसी मीनार होती थी जिसके साथ यहाँ की संस्कृति कोई मेल नहीं खाती है। Islam first came to India in the 7th century and has a long rich history including some of the country's most popular archaeological sites. But is that history now being undermined? Recently, the Taj Mahal built by the Emperor Shah Jahan in the 17th century and one of the seven wonders of the world as well as India's most iconic monuments has come under fire. It's even been removed from recent official state tourism brochures and replaced with Hindu sites. Foreign dignitaries visiting India who used to receive gift replicas of the Taj Mahal now receive Hindu holy books. But that's not all. First Rajasthan and Uttar Pradesh and now Mughal history has disappeared from Maharashtra state board textbooks. And there's also name changes. The city of Allahabad has been changed to Prayagraj, and an iconic railway station named Mughal Sarai was renamed after BJP icon Dindayal Upadhyaya. What?
एक-एक वृद्धि से ऑक्सीजन बनाया जाएगा और एक-एक दूसरे को The National Citizenship Registry is a register of names of genuine Indian citizens. The register was used in the state of Assam to identify illegal Bangladeshi immigrants in 2018. 4 million people, almost all Muslim, couldn't prove they were living in India before 1971 and were stripped of their citizenship. But recently, the president of the ruling BJP party said he wished to extend it to all of India. We will ensure implementation of NRC in the entire country. We will remove every single infiltrator from the country except Buddha, Hindus and Sikhs. While the move is just rhetoric, it raises doubts over the citizenship of India's Muslims. At the same time, the BJP plans to fast-track citizenship for Hindus from other countries. So is India becoming no country for Muslims? वीडियो बहुत अच्छी थी और डॉक्यूमेंट्री इन्होंने अच्छी बनाई जिन्होंने भी बनाई है बहुत अच्छी थी इनके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये लोग मुस्लिम के बीच में शायद लड़ाई हो रही है इन लोगों के बीच में इंडिया में मुस्लिम और हिंदुओं के बीच में लड़ाई हो रही है तो इसी बात पे ये वीडियो है और जो है वीडियो जो है अगर मैं गलत हूँ तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट्स बॉक्स में कि आप गलत बोल रहे हैं आमिर तो मुझे ये समझ में आया इस वीडियो को देख के तो हिंदू और मुस्लिम की लड़ाई चल रही है वहाँ पे और ज़्यादातर वहाँ पे जो है मुसलमान हैं ये भी राइट है वहाँ पे मुसलमान ज़्यादा हैं और जो अभी मैंने एक दो दिन पुरानी भी एक वीडियो देखी थी इनकी न्यूज़ की वीडियो आ रही थी कि जो है जितने भी मुस्लिम्स हैं वो जो हैं 1971 का कोई कागजात ऐसे दिखाएंगे तो जब ही वो इंडिया में रहेंगे वरना तो वो यहाँ से चले जाएंगे ऐसी उनकी गवर्नमेंट कह रही है तो शायद अल्लाह करे ऐसा ना हो कि मुस्लिम तो बहुत है वहाँ पे ज़्यादातर इंडिया में ज़्यादा मुस्लिम पाकिस्तान से ज़्यादा मुस्लिम इंडिया में हैं और उनकी पॉपुलेशन भी ज़्यादा है मुस्लिम्स की वहाँ पे और बहुत अच्छे तरीके से रह रहे हैं वो लोग भी लेकिन उनको थोड़ी सी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है उनकी जो हुकूमत है जो उनके मोदी क्या बोलते हैं लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जो है ना ये लोग हमें इस चक्कर में लगा के रखते हैं पॉलिटिशियन जो है ना उनके जो है ना इस चक्कर में लगा के रखते हैं कि उनसे कोई चीज़ मांग ना करें कोई डिमांड ना करें आवाम के जो है हमें ये चाहिए हमें ये चाहिए लेकिन इनको उलझा के रखते हैं हर चीज़ों में जैसे किसी कोई चीज़ होगी कब पानी नहीं मिलेगा लोग पानी के पीछे भाग रहे हैं कोई ऐसा ये जो है ना पॉलिटिशियन की सारी वो जो है ना पॉलिटिशियन करने के तरीके होते हैं कि किस तरह पब्लिक को घुमाना है हमें तो पब्लिक को लगा दिया इस चक्कर में और दूसरा अपना अपना काम कर रहे हैं वो लोग लेकिन जो है ये गलत बात है ऐसा नहीं होना चाहिए और मुझे इस वीडियो से बहुत अपसेट हो गया यार लेकिन सबसे ज़्यादा मुस्लिम इंडिया में रहते हैं और इंडिया में ज़्यादा मुस्लिम और ये एक बात तो ये उनके पंडित कहते हैं ना उनको जो ऑरेंज से कलर के पहने हुए होते हैं उनको पंडित कहते हैं पंडित ने भी कहा कि जो है ये जो है मुस्लिम कंट्री बनाने के चक्कर में रह गए इंडिया को तो मुस्लिम कंट्री है वो भी इंडिया सबसे पहले शाहजहाँ सबसे पहले तो बादशाहत सबसे पहले पूरी दुनिया पे जो एशिया पे पूरी बादशाहत की हुकूमत थी वो सब मुसलमान थे यार किसने कहा कि मुसलमानों की हुकूमत नहीं थी सबसे ज़्यादा मुसलमानों की हुकूमत रही है वहाँ पे पूरे एशिया में ही पूरे बरसग़ीर में मुग़ल ख़ानदान की हुकूमत रही है और बादशाहत रहे हैं बहुत सारे बादशाहत आए हैं बहुत से बादशाहत गए सबसे पहले तो वहाँ पे मुसलमान ही थे हिंदू तो बहुत कम थे तो असल में तो मुसलमानों का देश होना चाहिए ऐसी बातें मत करें बिल्कुल भी और अच्छी अच्छी बातें करें उन लोगों से क्या है कि मुस्लिम मुसलमान और हिंदू सब बराबर होते हैं सब अपने अपने रिलीजन के साथ रहें और एक साथ मिलजुल के रहें हम तो ये दुआ करते हैं कि मिलजुल के रहें और बहुत कूल एनवायरनमेंट में रहें और अच्छा लगता है कि जब हम लोग भी नहीं लड़ रहे जहाँ से जैसे हमारे बराबर में ही एक सिख घराना सिख है पता नहीं हिंदू हैं मुझे इतनी नॉलेज नहीं है उनके बारे में लेकिन वो हिंदू हैं प्योर हिंदू हैं वो हमारे घर के बराबर में ही रहते हैं और हम लोग सब कूल माइंडेड रहते हैं वो हमारे घर आते हैं हम उनके घर जाते हैं और वो सब बातें चीतें होती हैं लेकिन जो है हम लोग बिल्कुल कूल एनवायरनमेंट में रहते हैं पाकिस्तान जो है मिलजुल के रहते हैं आप लोग भी प्लीज़ मिलजुल के रहें और कूल रहें कुछ नहीं होगा और हैप्पी रहें दोनों मिल के रहें और खुश रहें हमारी ये दुआ है अल्लाह ताला से और हाँ
वीडियो के एंड में हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उनका तो बेहद शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं करा है और जो नए आने वाले मेंबर्स हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आई नीड फॉर सब्सक्राइबर, मुझे बहुत सब्सक्राइबर की ज़रूरत है, कम से कम 10 से 50 लाख तो सब्सक्राइबर दे सकते हैं आप लोग हमें, तो हमारी टीम ऐसी बन जाएगी तो हमारे आप मेंबर्स हो जाएंगे। तो ओके, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, और किसी और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इस वीडियो को देख के मैं बिल्कुल अपसेट हो गया यार, चलो छोड़ो दूसरी वीडियो देखेंगे। मैंने भी प्लीज़ वीडियो, अगर मैं देख लेता वीडियो तो मुझे मज़ा पता नहीं चलता कि क्या है क्या नहीं, मैंने देखी नहीं वीडियो, अगर मैं देख लेता तो इस वीडियो पे कभी भी रिएक्शन में नहीं करता। लेकिन सॉरी टू से, अगर मेरी बात किसी को गलत लगी हो तो आई लव यू यार, टेंशन लेने का नहीं देने का, तो कूल रहो, माइंड रहो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, 10,000 सब्सक्राइबर्स चाहिए इस महीने। ओके, अल्लाह हाफिज़।